बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हेलो एवरीवन, थैंक यू सर रशीद फॉर प्रोवाइडिंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू डिलीवर माय लेक्चर ऑन एसे राइटिंग। आई होप आई एम ऑडिबल एंड एवरीथिंग इज फाइन। सर रशीद, यू कैन काइंडली शेयर योर यूआरएल विद द स्टूडेंट्स नाउ। कैन यू हियर मी? Am I audible to everyone? In 2 minutes time, inshallah, we will formally start our class. I'm live now on YouTube. So my name is Mohsin Ali. I have qualified CSS in 2009, in 2012, and in 2013. I joined Pakistan Audit and Account Service in 2009, and I am serving as Deputy Accountant General. My career is 10 years long by now, and I also have 10 years experience of teaching English. My qualification is that I have done law graduation. And I have also done certification in communication skills from LUMS. Let me turn on my video. Is it okay now? Am I visible? So let's start with our today's session. I have done certification. Yes, I continue my introduction. I have done certification in communication skills from LUMS. I have also done certification in Oxford from Oxford University X. In development economics. So there is plenty of experience behind today's class, our today's session. Let's begin. Our today's session comprises of following scheme. As you can see on your screen, scheme of my session about essay writing, the areas which are covered in essay writing, how to collect material for studies, the techniques of writing an essay. I'll teach you the major techniques through which you can perform well in your essay writing. Then there is tips and tricks to use for high scores in essay. We'll inshallah try to solve as many as 12 essays in these three sessions. Not today, the session scheme of this session comprises of all the subsequent lectures which I will deliver to you. Then I'll also try to pick some past papers and solve those essays. Assessment of essays of students. This is for those students who will register. Now let's go. First of all, I must tell you all that this is free learning session. All the students who are not able to pay for the fees of essay writing or other papers in CSS, I welcome them all to join Sir Rashid's channel, where we will be having our classes on every Saturday and Sunday regarding essay writing and composition. So stay tuned, stay connected. You will learn a lot from these classes. And I hope by the end of my session, you are able to plan your essay writing paper well. You will be able to collect the material for essay writing paper. You will be able to write an effective essay, how to make outlines. You will know how to write thesis statement. You will know how to write the introduction and conclusion part of the essay. And also you will be able to write the body paragraphs. As you all know that in CSS, the paper comprises of 3 hours. So you have to be able to write 15 to 20 body paragraphs. And this is a huge task. We will later on see what are the tricks, how to develop, how to divide your essay into
body parts, at least 15 to 20 body parts. So those students who are worried about the essay writing paper, के काफी लोगों को कंफ्यूजन होती है कि किस तरह हमने 3 घंटे एक ही टॉपिक पे लिखना है, किस तरह 20 odd pages का ऐसे डेवलप करना है, तो उनके लिए मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप लोग अगर ये सीरीज पूरी फ्री ऑनलाइन सेशंस की अटेंड करेंगे तो यू विल बी एबल टू राइट 15 टू 20 बॉडी पैराग्राफ्स ऑफ एन एसे। इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस सेशन आपको ये आइडिया हो जाएगा कि आपको ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि आपको समराइज और कंक्लूड करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। आइडियाज इतने ज्यादा होते हैं व्हेन यू प्रिपेयर फॉर सीएसएस एसे राइटिंग, 12 subjects आपने पढ़े होते हैं, तो आपके पास इतने आइडियाज होते हैं कि आप बॉडी पैराग्राफ इजिली लिख सकें। लेट्स मूव टू अवर नेक्स्ट स्लाइड अबाउट एसे राइटिंग पेपर। आप लोगों के मैं क्वेश्चन आंसर जो है वो इंशाल्लाह कोशिश करूंगा लास्ट 15 मिनट्स जो है वो मैं स्पेयर करूं आपके क्वेश्चन आंसर सेशन के लिए, ठीक है। थोड़ा सा मैं ऐसे राइटिंग पे ही फोकस रहूंगा, बाकी जो आपके क्वेश्चंस हैं अदर देन ऐसे राइटिंग उनको बाद में हम देखेंगे, आई विल एड्रेस देम आफ्टर द वीडियो, ठीक है। तो ड्यूरिंग द वीडियो आई एम सपोज टू आंसर योर क्वेश्चंस रिगार्डिंग ऐसे राइटिंग। Essay writing is the first paper, most crucial one, as you all know, 75-85% failure rate sirf essay writing mein hota hai. I'll use both English and Urdu language so that jo bhi beginners hain students wo bhi easily understand kar sake. To 75-85% failure rate hota hai, ye bahut hi crucial paper hai. इसमें अगर आप पास हो जाते हैं सो देयर आर 75-85% चांसेस कि आप सीएसएस में क्वालिफाई कर लेंगे। दिस पेपर इज यूनिक, यूनिक इन अ सेंस कि दिस इज फर्स्ट एक्सपीरियंस ऑफ यू ऑल। इससे पहले हम लोगों ने 20-25 marks का पेपर अटेम्प्ट किया होता है एंड इट्स वेरी इजी, 3-4, 3.5 pages लिखे तो भी काम बन जाता है और ऐसे पूरा हो जाता है कंप्लीट। बट नाउ इट इज जस्ट लाइक अ थीसिस, एक आप थीसिस लिख रहे हैं किसी टॉपिक पे जो 3 घंटे चलेगा, आपको बगैर किसी आउटसाइड सोर्स के इंफॉर्मेशन के उसको लिखना है। सो इट्स अ यूनिक एक्सपीरियंस, फर्स्ट एक्सपीरियंस। कभी भी हम लोगों ने अपने ग्रेजुएशन में, इंटरमीडिएट में, मैट्रिक लेवल पे ये काम नहीं किया होता। हम शॉर्ट एसेज लिखने के एक्सपर्ट होते हैं लेकिन लॉन्ग एसे हम लोगों ने कभी नहीं लिखा होता। अच्छा, दूसरा दूसरी जो यूनिक बात है इस पेपर की वो ये है कि दूसरे पेपर्स में आपको 5 questions मिलते हैं तो आपने 4 questions अच्छे लिख लिए हैं, तो 5वां question अगर अच्छा नहीं भी लिखा तो इट्स ओके, आपको मार्क्स अच्छे मिल जाते हैं। बट इन दिस पेपर यू हैव ओनली 1 topic, ओनली 1 question टू अटेम्प्ट और उस पर आपने अपना फुल जोर लगाना है कि आपने मार्क्स अच्छे ऑब्टेन करने हैं। नाउ अ लिटिल बिट अबाउट सीएसएस एसे राइटिंग, कि इसमें क्या क्या चीजें हैं, आपसे क्या एक्सपेक्टेशन है असेसर की, जो आपकी असेसमेंट करेगा उसने क्या एक्सपेक्ट किया होता है आपसे। एसे राइटिंग इंग्लिश पेपर 100 मार्क्स, कैंडिडेट विल बी रिक्वायर्ड टू राइट 1 or more essays इन इंग्लिश, अ वाइड चॉइस ऑफ टॉपिक्स विल बी गिवन, ठीक है। कैंडिडेट्स आर एक्सपेक्टेड टू रिफ्लेक्ट कॉम्प्रिहेंसिव, सबसे पहले कॉम्प्रिहेंसिवनेस होनी चाहिए उसमें, एंड रिसर्च बेस्ड नॉलेज ऑन अ सिलेक्टेड टॉपिक। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कॉम्प्रिहेंसिव हो और रिसर्च बेस्ड हो। हम अपनी अगली स्लाइड में आएंगे कि कॉम्प्रिहेंसिव क्या होता है और रिसर्च बेस्ड किस तरह आप लिख सकते हैं। और क्या चीजें हैं जो कैंडिडेट से एक्सपेक्ट की जाती हैं, कैंडिडेट्स आर्टिकुलेशन, एक्सप्रेशन एंड टेक्निकल ट्रीटमेंट ऑफ द स्टाइल ऑफ इंग्लिश एसे राइटिंग विल बी एग्जामिन। आपकी लैंग्वेज भी अच्छी होनी चाहिए, एक्सप्रेशन अच्छा हो, आर्टिकुलेट हो आप, और टेक्निकल ट्रीटमेंट भी हो। अगर आप कोई साइंटिफिक ऐसे लिख रहे हैं, कोई इकोनॉमी से रिलेटेड ऐसे लिख रहे हैं, यू शुड नो द लैंग्वेज, द डिक्शन, द टर्मिनोलॉजी व्हिच इज यूज्ड इन इकोनॉमी, व्हिच इज यूज्ड इन साइंस, राइट। सो दिस इज टेक्निकल ट्रीटमेंट ऑफ स्टाइल ऑफ इंग्लिश ऐसे। आगे बढ़ते हैं, लेट्स सी के हमारे कौन कौन से अच्छा, जस्ट टू हैव एन आइडिया के सब्जेक्ट एरियाज ऑफ एसे राइटिंग कौन कौन से होते हैं। अगर आप एसे सीएसएस 2020 का पेपर देखें तो आपको 10 topics नजर आ रहे हैं।
you can read them. These all 10 topics are from variety of the topics, right? Variety of the topic. मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ रहा हूँ एंड आई विल आंसर यू ऑल. आई मस्ट अश्योर यू कि मैं आपके क्वेश्चंस जो हैं ऐसे राइटिंग के हवाले से उनको एड्रेस करूंगा. लेकिन फॉर दोज जो स्टूडेंट्स हमारे ग्रुप में इस वक्त शामिल हैं, उनके लिए कि मैं पहले अपनी थोड़ी स्लाइड्स पूरी कर लूँ ताकि आपको एक कंक्रीट इंफॉर्मेशन नॉलेज अवेलेबल हो, उसके बाद हम फिर आएंगे अपने मटीरियल पे, आपके क्वेश्चन आंसर्स पे, राइट. अगर आप देखें तो ये 10 टॉपिक्स हैं एंड देयर इज वैरायटी अमंग देम. आपको एजुकेशन से, कश्मीर से, करंट अफेयर्स से, इसके अलावा मीडिया से, एंड IMF, इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान, वुमेन यूनिवर्सिटीज, मतलब वुमेन से रिलेटेड भी टॉपिक है, तो आपको वैरायटी ऑफ टॉपिक्स नजर आएंगे. अब आपको क्या करना है कि कोशिश ये करनी है कि आपने अपने एरियाज को सिलेक्ट करना है. हम आते हैं अगली स्लाइड पे, मैं वापस आऊंगा इस पे 2020 के पेपर पे. नाउ दीज जनरली आर द सब्जेक्ट एरियाज ऑफ एसे: इंटरनेशनल अफेयर्स, करंट अफेयर्स, इकोनॉमी. इंटरनेशनल अफेयर्स आपको पता है कौन कौन से होते हैं इस वक्त जो चल रहे हैं, जैसे मिडिल ईस्ट क्राइसिस है, यूएस इंटरवेंशन है मिडिल ईस्ट, इन अफगानिस्तान, चाइना और एंड यूएस, जो ट्रेड वॉर है, दैट इज अ हॉट टॉपिक ऑफ टुडे. इस तरह के जो इंटरनेशनल अफेयर्स के टॉपिक हैं, कश्मीर इशू है, साउथ एशिया में अगर आप देखें तो बहुत सारे इश्यूज चल रहे हैं, चाइना, यूएस, पाकिस्तान, इंडिया, इंडिया एंड चाइना, इंडिया एंड बांग्लादेश, नेपाल, सारे जो इंटरनेशनल अफेयर्स हैं, इंटरनेशनल डायनामिक्स हैं, ये सब्जेक्ट एरिया ऑफ ऐसे राइटिंग होते हैं. उसके बाद करंट अफेयर्स जो हैं, पाकिस्तान से रिलेटेड जो करंट अफेयर्स हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ऐसे राइटिंग में आ सकते हैं. इसके अलावा इकोनॉमी है, इकोनॉमी में देर आर डिफरेंट सेक्टर्स, एनर्जी पे टॉपिक आ सकता है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, इंडस्ट्रियलाइजेशन, एग्रीकल्चर इकोनॉमी, दीज आर द टॉपिक जो मैंने पास्ट पेपर्स से चीजें निकाली हैं, वो है ये, इनमें से टॉपिक आ सकता है. देन पॉलिटिक्स से आ सकता है, डेमोक्रेसी, गुड गवर्नेंस, अकाउंटेबिलिटी, डायनेस्टिक पॉलिटिक्स, इंस्टीट्यूशंस, ये सारी चीजें हैं जिनमें से टॉपिक आ सकता है. सो यू शुड बी रेडी कि आपने जो अपने टारगेट एरिया सिलेक्ट करने हैं वो कौन कौन से हैं. इसके अलावा भी सब्जेक्ट एरियाज हैं, सोशल इश्यूज आ सकते हैं, एजुकेशन पे टॉपिक आते हैं, वुमेन राइट्स, ह्यूमन राइट्स, मीडिया, लिटरेचर, कोटेशंस आती हैं, जैसे लास्ट टाइम आया था कोटेशन ऑन फ्रीडम ऑफ स्पीच. अच्छा, थोड़ा सा वेट करें, असल में कराची में थोड़ा सा प्रॉब्लम लाइट का भी है और 3G से हमने कनेक्ट किया है. डोंट वरी अबाउट दिस, सर जो हैं कनेक्ट कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने मोबाइल से कनेक्ट किया है, तो लेक्चर इंशाल्लाह आपका पूरा होगा और मैं यहाँ पे को होस्ट हूँ और सर जो है आपको लेक्चर दे रहे हैं. तो
लेक्चर आपका पूरा होगा, पूरा लेक्चर होगा, कोई इशू नहीं है, वॉइस भी आपको आएगी और ये सारी जो सारा जो लेक्चर है आज इंशाल्लाह सर पूरा करेंगे एक एक चीज। और आपके लिए मैंने टेस्ट डिज़ाइन की हुई है, जो वो वाली आपकी टेस्ट होगी और मेरी क्लास इंशाल्लाह कल होगी। कराची में आपको पता है कि बरसात हुई है बहुत ज़्यादा, बिजली का भी नेट का भी इशू है। थैंक यू वेरी मच मेविश, रियाज, ताहिर, गाड़ी, इज़्ज़ा खान एंड बासित, हया जहां, नुकाबा, याकूब, ज़मीर एंड फलक आज़ाद, ज़मीर अहमद, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग ऑल ऑफ यू। अच्छा अभी देखें कि जट मलिक साहब कह रहे हैं हाउ कैन वी ज्वाइन जूम। मलिक साहब देखें अभी ये सारी चीज़ें जूम वाली जो है, जूम पे ज़्यादा बर्डन को अवॉइड करने के लिए हमने आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटी दी है। तो द थिंग इज़ के व्हाट यू आर सपोज टू डू इज़ टू अंडरस्टैंड, जो चीज़ें हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं वो सेम चीज़ है और जूम पे भी आपको यही चीज़ मिलेगी। आपके सवाल भी आ रहे हैं, मोहसिन साहब ने सवाल किया है और बिस्मा है उन्होंने सलाम किया है। थैंक यू एवरी वन ऑफ यू जो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। देखें हमने आपको इंश्योर किया है कि आपको जो है वीकली दो क्लासेस दी जाएंगी, सैटरडे और संडे को, सैटरडे सर की, संडे मेरी, और कंपोजिशन की आपकी जो है टेस्ट ज़रूर होगी। अब मैंने आपकी दूसरी पंचुएशन की जो है, आज मैंने पंचुएशन और थोड़ी ग्रामर की मैंने 50 क्वेश्चंस डन कर लिए हैं, वो आपकी कल होगी, मतलब आपकी क्लास के बाद वो आपकी कल होगी, उसके लिए आप रेडी रहें। और जितने बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं मैक्सिमम हम कोशिश करेंगे कि वही हमें टेस्ट दें, क्योंकि जो सीखने वाले हैं हमारी प्रायोरिटी वही है। जो सीखने वाले नहीं हैं, नॉन सीरिया से आए और चले गए परिंदों की तरह, ठीक है ना, साइबेरिया के जो परिंदे होते हैं ना, वो थोड़ी देर के लिए आते हैं, स्टे करते हैं, फिर चले जाते हैं। हमें फाइनली वही लोग मिलेंगे, फाइनली भले 20 हों, 30 हों, 40 हों, फाइनली हमें उन पे काम करना है जो बच्चे बेसिकली सीरियस हैं और जो करना चाहते हैं। सर ने दो दफ़ा CSS पास किया है, PMS पास किया है, तो हर चीज़ जो है शेयर कर रहे हैं, कोई हमने किसी से एक रुपया नहीं लिया और ना ही आपको पे करना है। हमारा मेन मकसद ये है कि हमने जो सीखा है वो सिखाया जाए, दैट इज़ द पॉइंट ऑफ डिस्कशन। तो सर ऑन द वे है, सर आप कनेक्ट कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो अमान वज़ीर हैं CSS, अब अच्छा नाम से जो है ना आया करें आप, अरमान वज़ीर सर, आदिल तो हमें फॉलो करते रहते हैं, परवेज़ हैं और क्विक लर्नर सर, सर मेंशन दैट हाउ टू वर्क ऑन और इंग्लिश फोरम इन्होंने हमें ज्वाइन किया हुआ है, ज़मीर अहमद हैं, उसके बाद परवेज़ अहमद है, नवीद अहमद, थैंक यू नवीद, थैंक यू फॉर सच एफर्ट्स, मीर मोहम्मद कह रहे हैं, इज़ा खान ने हमें गुजरात से ज्वाइन किया है। अच्छा थोड़ा सा आप अपना इंट्रो भी दें, दैट विल बी मच बेटर ऑल ऑफ यू। आपके क्वेश्चंस के हम जवाब भी देंगे, तो आप जुड़े रहिए। ज़मीर साहब हैं, हम देखें हम कोशिश कर रहे हैं, हम कोशिश कर, जुनेरा कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम बेटा, हम ये कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों के साथ जितना हो सके कोऑपरेशन किया है। देखें वी आर नॉट डिमांडिंग, वी आर नॉट गेटिंग अ सिंगल पेनी फ्रॉम एनी वन ऑफ यू, ठीक है। यहाँ पे आपको पॉजिटिव भी नेगेटिव भी सारे लोग मिलेंगे ना, तो हम जितना कर सकते हैं, एक घंटा डेढ़ घंटा टेस्ट डिजाइन करना, बनाना, फिर आपसे टेस्ट लेना, तो आपकी इवोल्यूशन भी हो रही है। मुल्तान जो है सर मोहसिन, आर यू देयर? Sorry for inconvenience. As you all know, it has been raining in Karachi since last 2 days, so there have been power outages to cable operators and internet suppliers. I hope I'll be able to carry on my today's class smoothly. Don't worry about it. These are technical hitches. We will inshallah recover them very soon. And since the video will be available on your YouTube, so you can access it at any point of time. Should I start, Sir Rashid? Okay, yes, sir. Thank you. You should start, sir. Thank you for subject areas. I have told you international affairs, current affairs, economy, and politics. The slide on your screen is very important. It is important in the sense that you have to select these topics and
prepare your CSS essay writing preparation very carefully so that you do not miss out on any of the opportunities. All right. So let's move on the next slide. You can also select these topics of your choice. इनमें से कोई भी आप 5 से 6 topics जरूर choose करें ताकि आपकी comprehensive preparation हो जाए इन topics पे. अगर आपकी comprehensive preparation हो गई अच्छी तो आप लोग अच्छे से essay writing को attempt कर सकते हैं. Now let's see what is your strength. सबसे पहले आपको कौन से एरियाज इनमें से सिलेक्ट करने हैं, आपको खुद से पूछना चाहिए कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है. फॉर एग्जाम्पल, आई वॉज स्टूडेंट ऑफ लॉ एंड आई वॉज स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स ऑल्सो, सो पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स एंड सोशल इश्यूज वर माय प्रायोरिटी. नाउ आस्क योरसेल्फ, इफ यू आर स्टूडेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, देन साइंस, टेक्नोलॉजी, मीडिया, ऑनलाइन बिजनेस, ऑनलाइन इकोनॉमी, दीज आर द सब्जेक्ट्स विच आर योर स्ट्रेंथ, राइट? And if you are a doctor, then medical science, the topics related to health sciences, environmental sciences are more close to your academic background. Don't rely on 2 or 3 fields only. You have to select at least six fields of study. जो मैंने आपको 2 slides दिखाई हैं उनमें से. सबसे पहले अपनी strength देखें और अपने education background देखें और उस हवाले से अपना interest देखें and then select your field of study accordingly. Iske baad hum, if you are a student of science and technology, then definitely science, environment, media. If you are a student of literature, then literary topic, quotational topics, creative writing is your strength. Now, what are the material sources? Zahir hai, kisi promotion ke liye main ye aapse share nahi kar raha. Just to give a hint to you, के बुक्स आपके पास बहुत हैं, आपके पास न्यूज़पेपर्स होते हैं, आपके पास मैगजीन्स आते हैं. अब इंटरनेट पे बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल है. इफ यू हैव सिलेक्टेड एरियाज ऑफ योर चॉइस तो आपके लिए आसान हो जाएगा. पैराग्राफ्स एंड एसेज, मंजूर मिर्जा की अच्छी किताब है. यूनिक एसेज, डॉगर्स की बहुत अच्छी किताब है. जहांगीर वर्ल्ड टाइम्स की बहुत अच्छी बुक्स हैं. ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ऑक्सफोर्ड पब्लिशर्स की किताब है, हाउ टू राइट ग्रेट एसेज, बहुत अच्छी बुक है. ये गाइड है आपके लिए, ठीक है. इसके अलावा मटेरियल सोर्सेज आपके पास जो हैं वो न्यूज़पेपर है, वाशिंगटन पोस्ट है, वीकली मैगजीन्स हैं, इंटरनेट है, इंसाइक्लोपीडिया, विकिपीडिया वगैरह की वेबसाइट्स आपके लिए बहुत अच्छी हैं. नाउ आप सब लोगों को क्या करना है कि अगर आपको मुझसे इंटरेक्शन रखना है तो आप लोग अपने 5 और 6 जो सिलेक्ट करें एरियाज ऑफ स्टडी वो इस वीडियो के कमेंट्स में डाल दें ताकि मुझे एक आइडिया हो जाए कि आपके कौन से एरिया ऑफ स्ट्रेंथ हैं, आप कौन से एरियाज में प्रिपरेशन कर रहे हैं. मुझे इससे ये भी आइडिया मिल जाएगा कि मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स जो हैं वो किस एरिया को सिलेक्ट कर रहे हैं, ताकि हम जब पास्ट पेपर सॉल्व करेंगे तो कोशिश करेंगे कि आपके जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट हैं उनको ज्यादा टच करें, ठीक है. तो आप लोगों को क्या करना है कि कमेंट सेक्शन में जाना है और अपने एरिया ऑफ स्ट्रेंथ जो है वो उनको सिलेक्ट करना है. आई होप कि हमारी जो नेक्स्ट क्लास होगी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगी और आप सब लोग उम्मीद करता हूँ कि अवेलेबल होंगे. एंड बाय देन देयर विल बी नो मोर रेन्स एंड आई विल बी ऑनलाइन और वीडियो भी आपको शेयर हो रही होगी. ड्यू टू इंटरनेट डिस्ट्रप्शंस मैंने वीडियो आज शेयर नहीं की है, अदरवाइज हैवी हो जाता है तो फिर रिजल्ट अच्छा नहीं रहता. अब आ जाए द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एरिया ऑफ टुडेज लेक्चर, के टाइप्स कौन से होते हैं ऐसे राइटिंग के और टेक्निक कौन सी हैं ऐसे राइटिंग की. ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए अंडरस्टैंड करना के मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स के लिए के कौन कौन से टॉपिक्स होते हैं, किस टाइप के टॉपिक्स होते हैं और उनको हल करने की टेक्निक्स क्या होती हैं. मेजर देयर आर 4 मेजर टाइप्स ऑफ एसेज. डिस्क्रिप्टिव ऐसे हो सकते हैं जैसे एनर्जी क्राइसिस, फेल्यूर ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान, इस तरह के जो टॉपिक्स हैं दीज आर डिस्क्रिप्टिव टॉपिक्स. और डिस्क्रिप्टिव टॉपिक्स के लिए आपको किसी भी प्रॉब्लम को या किसी भी अपने टॉपिक को डिस्क्राइब करना होता है. यू हैव टू डिस्क्राइब इट, यू हैव टू गिव
causes, the effects and the consequences of that topic. For example, energy crisis पे आप लिख रहे हैं, तो energy crisis पे क्या लिखेंगे? सिर्फ ये तो नहीं लिखेंगे कि energy crisis क्या है और किस तरह affect करता है हमारी society को. जाहिर है आपने introduction लिखना है, उसके बाद body paragraphs में आपने उसके causes लिखने हैं, consequences लिखने हैं, और उसके बाद फिर उसकी remedies लिखनी है. Similarly, failure of democracy in Pakistan is also descriptive essay. इसके अलावा जो essays आते हैं वो argumentative essays होते हैं. Is Pakistan ready for digital revolution? ये last year का paper है, उसमें से निकला हुआ है topic. This is argumentative essay. Either you will write yes, Pakistan is ready for digital revolution, or you will say that Pakistan is not ready for revolution. ठीक है? थैंक यू जकाउला, आपने लिखा है मीडिया एंड केमिस्ट्री आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है. जी मैं आप कंदील फातिमा, आपने भी लिखा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी. आप लोगों को मैं ये गाइड करूंगा कि आप लोग बेहतर है कि 5 या 6 एरिया सिलेक्ट करें, 2 पे रिलाई ना करें. कोशिश करें इकोनॉमी या पॉलिटिक्स में से कोई एक एरिया जरूर उठाएं, इंटरनेशनल और करंट अफेयर्स को भी ऑप्ट करें, उसके अलावा साइंस एंड मीडिया, ये 6 फिर कॉम्बिनेशन चल जाएगा. ठीक है जी. गुलाम जहरा खान, आपने लिखा है सोशियो इकोनॉमिक. मेविश ने लिखा है बुक वाली स्लाइड अगेन शेयर करें. ठीक है, मैं आ जाता हूँ बुक वाली स्लाइड पे. ये लिंक अवेलेबल होगी आप लोगों के लिए, तो आप लोग फिक्र ना करें. पिछली स्लाइड्स और अगली स्लाइड्स ये सारा जब यूट्यूब पे ऑनलाइन होगा आप आराम से इसको देख सकते हैं. ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं. Argumentative essays के बाद जैसे is Pakistan ready for digital revolution? Now you have to argue either in favor or against the topic. या आप लिखेंगे कि हाँ पाकिस्तान ready है, या लिखेंगे कि नहीं है, फिर उसके arguments develop करेंगे. 12 से 15 आपके पास arguments होने चाहिए आपके topic के जो thesis statement आपने develop किया है. इंशाल्लाह in my next class हम लोग ये जो सारी चीजें हैं thesis statement, introduction, कौन से बॉडी पार्ट्स होते हैं ऐसे के, हम अगली क्लास में सीखेंगे. आज हम सिर्फ टाइप्स ऑफ एसेज और टेक्निक्स को थोड़ा टच कर लें. इसके बाद कोटेशनल एसेज हैं हमारे. कोटेशनल एसेज में एक एग्जांपल दी हुई है, आई डिसअप्रूव ऑफ व्हाट यू से बट आई विल डिफेंड टू डेथ योर राइट टू से इट. दिस इज द टॉपिक ऑफ लास्ट ईयर. तो आप इस तरह के कोटेशंस भी एक्सपेक्ट करें. इसके अलावा क्रिएटिव राइटिंग भी होती है सीएसएस के ऐसे राइटिंग के पेपर में. टाइम मैनेजमेंट इज की नोट ऑफ सक्सेस, ये प्रीवियस पेपर्स में से निकला हुआ टॉपिक है. नाउ दिस इज क्रिएटिव राइटिंग. आपको कोई भी ये एक जनरल कोटेशन है या सेंटेंस है आपको दिया हुआ है. नाउ यू हैव टू बी क्रिएटिव, यू हैव टू गिव एग्जांपल्स हाउ टाइम मैनेजमेंट इज की नोट ऑफ सक्सेस. आप एग्जांपल्स देंगे, एग्जाम्पलीफाई करेंगे, इलस्ट्रेशंस देंगे इंडिविजुअल लाइफ से, पर्सनल लाइफ से, फैमिली लाइफ से, नेशन से, सोसाइटीज से, हाउ अ पर्सन हु इज good at time management is a successful person. आपको successful persons जैसे दुनिया में अगर आप examples लें तो बहुत सारी examples आपको मिल जाएंगी. ठीक है, Winston Churchill है, George Washington है, कायदे आजम, अल्लामा इकबाल. आज की अगर दुनिया में अगर आप देखें तो Bill Gates और इस तरह के जो personalities हैं, ये आपके लिए एक they are example. They manage their time very well. उनकी जिंदगी लगता है कि 24 घंटे की नहीं है, 48 घंटे की है, लगता है ना, ऐसे फील होता है. So this is time management and this is keynote of success. इसी तरह अगर आप national level पे आ जाएं तो those nations who are good at time management, अगर आप जापान देखें, अगर आप पाकिस्तान देखें, इंडिया देखें, अमेरिका देखें, इन सब की अगर टाइम मैनेजमेंट देखें तो आपको पता लग जाएगा कि इनकी सक्सेस की रीजन क्या है. जापान में अगर आप 5 मिनट लेट हो तो उसको बहुत आउट समझा जाता है. और हमारी सबकॉन्टिनेंट की सोसाइटी में अगर आप टाइम पे किसी शादी में पहुंच गए तो क्या हाल होता है, यू ऑल नो वेरी वेल. ठीक है, तो इस तरह की चीजें हैं. दिस इज टाइम मैनेजमेंट इज की नोट ऑफ सक्सेस. इस तरह के टॉपिक्स इलस्ट्रेशंस कोटेशंस जो हैं वो एग्जांपल से ही हल होती हैं. नाउ द टेक्निक्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट के टाइप्स तो हैं ठीक है, लेकिन आपको जो अटेम्प्ट करना है वो आपने अपनी टेक्निक्स के थ्रू अटेम्प्ट करना है. डिस्क्रिप्टिव भी हो सकता है टॉपिक, किसी तरह का भी हो सकता है. आपने किस तरह किस टेक्निक से अटेम्प्ट करना है, दैट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू.
यू आर इम्पोर्टेंट फॉर यू। पेपर में तो चीजें आती रहती हैं, डिस्क्रिप्टिव भी होंगी, आर्गुमेंटेटिव भी होंगी, चलता रहेगा, लेकिन आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि आपने उसको किस तरह अटेम्प्ट करना है। कॉज इफेक्ट एंड रेमेडी इज द फर्स्ट टेक्निक। अच्छा, मैं आपको ये बताता चलूं कि ये जो टेक्निक्स हैं, ये कोई हवा में डेवलप की हुई टेक्निक्स नहीं है। ये इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज के, अगर आप देखेंगे सिलेबस ऑफ एसे राइटिंग, ये टेक्निक्स वहाँ पढ़ाई जाती हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का अगर आप एसे राइटिंग का कंटेंट देखें, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का देखें, इसी तरह किसी भी और फॉरेन यूनिवर्सिटी का देखें, और हमें भी ये एक हमारे टीचर थे, उन्होंने ही वॉज हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश, ही वॉज पी एच डी इन एसे राइटिंग, उन्होंने मुझे ये टेक्निक सिखाई थी, एंड सिंस देन आई हैव बीन टीचिंग माय स्टूडेंट्स। कॉज इफेक्ट्स एंड रेमेडीज, कोई भी सोशो पॉलिटिकल इकोनॉमिक प्रॉब्लम हो, कोई भी डिस्क्रिप्टिव ऐसे हो आपके सामने आ गया हो, तो आपको उसको इस टेक्निक के थ्रू इफेक्टिवली उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, करप्शन इन पाकिस्तान ऐसे आ जाए, तो आपने क्या लिखना है? अगर आप लिखेंगे करप्शन इतना बड़ा प्रॉब्लम है, इतनी ज्यादा इकोनॉमिक लॉस होता है पाकिस्तान को डेली बेसिस पे, मंथली एंड ईयरली, और करप्शन की वजह से सारे इंफ्रास्ट्रक्चर खराब है हमारा, और स्कीम्स नहीं हो पाती, डेवलपमेंट स्कीम पूरी नहीं हो पाती है, वगैरह वगैरह, आप थक जाएंगे। दो तीन पेजेस के बाद आपके पास मटेरियल नहीं होगा लिखने के लिए। तो व्हाट इज द टेक्निक, हाउ टू मेक अ लॉन्ग एसे, राइट अ लॉन्ग एसे ऑफ 3 आवर्स, आप उसको इस टेक्निक के थ्रू लिखें। कॉज इफेक्ट्स एंड रेमेडीज, इंट्रोडक्शन में आप सबसे पहले बातें जाहिर है वही लिखेंगे कि करप्शन कितना बड़ा प्रॉब्लम है, हाउ इट इज अ थ्रेट, अ मेनेस टू पाकिस्तान एंड इट्स आइडेंटिटी, और इसकी वजह से डेली कितने बिलियंस का नुकसान होता है पाकिस्तान को, हाउ अवर नेगेटिव इमेज इज पोर्ट्रेड इन फॉरेन कंट्रीज, एंड देन यू विल इन द बॉडी ऑफ द एसे यू विल स्टार्ट राइटिंग व्हाट आर द काजेज। अगर आपको 5 या 6 काजेज आ जाते हैं करप्शन इन पाकिस्तान पे, फॉर एग्जाम्पल आप उसमें दे सकते हैं कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें इतनी ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं है कि बहुत अच्छा करेक्टर बिल्ड कर सके बंदे का, कि वो करप्शन की तरफ ना जाए। देन सेकेंड काज जो आप कह सकते हैं, पॉवर्टी। हमारी सोसाइटी में इतनी ज्यादा पॉवर्टी है कि जिसको भी अपॉर्चुनिटी मिलती है वो फिर नेगेटिव मीन्स की तरफ चला जाता है, चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो कोई मीडिया मैन हो, पॉलिटिशियन हो, कोई गवर्नमेंट सर्वेंट हो, तो किसी भी क्लास से ताल्लुक रखता हो, तो ये पॉवर्टी जो है इसकी वजह से बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी और इनसिक्योरिटी पैदा होती है, उसकी वजह से करप्शन होती है। सिमिलरली आप 2-4 और भी causes easily इस पे लिख सकते हैं, there are several causes of corruption in Pakistan, हमारे systems खराब हैं, हमारी जो governance है उसमें issues हैं, transparency नहीं है, digitalization नहीं है record की, ये सारे these are all causes of, then इसके impacts क्या हैं? इसके impacts ये हैं कि हमारा जो infrastructure है वो बहुत ज़्यादा खराब है, deplorable infrastructure is the effect of corruption in Pakistan। इसके बाद हमारा जो डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है दैट इज नॉट वेरी गुड, डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर में, डेमोक्रेसी में बहुत ज्यादा हमें प्रॉब्लम्स हुई है। इसके अलावा लैक ऑफ गुड गवर्नेंस एंड अकाउंटेबिलिटी इज आल्सो इफेक्ट ऑफ करप्शन। तो आपको अगर 5 या 6 काजेज मिल जाते हैं, अच्छे 5 या 6 इफेक्ट मिल जाते हैं, टुगेदर दे मेक 12 आउटलाइंस, एंड देन 4 to 5 अगर आप रेमेडीज लिख सकते हैं तो ये 17 आउटलाइंस आपकी बन जाएंगी। एक आउटलाइन आपकी इंट्रोडक्शन होगी और एक आउटलाइन आपकी कंक्लूजन होगी, ये कितनी हो गई? 19 आउटलाइन। तो 19 आउटलाइंस आर मोर देन इनफ, मोर देन सफिशिएंट टू राइट एन एसे, बहुत अच्छा एसे आप इस पे डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, तो कॉज इफेक्ट एंड रेमेडीज को हम अपनी नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सब्सिक्वेंट क्लासेज में, आई मीन टू से हम इसको अप्लाई करेंगे कि किस तरह अप्लाई होती है, हम टॉपिक लेंगे पास पेपर से और कॉज इफेक्ट रेमेडीज के थ्रू उसको हल करने की कोशिश करेंगे, एंड यू विल ऑल सी हाउ दिस मैजिक ट्रिक वर्क्स। इसके बाद जो है कंपेयर एंड कंट्रास्ट, ये मोस्टली आर्गुमेंटेटिव एसेज में यूज होती है टेक्निक। यू कंपेयर एंड कंट्रास्ट द आइडियाज, द एग्जाम्पल्स, द इंडिविजुअल्स, कंट्रीज, सोसाइटीज, नेशंस। You compare and contrast fact and figures,
जैसे इज पाकिस्तान रेडी फॉर डिजिटल रेवोल्यूशन. नाउ इफ यू थिंक दैट पाकिस्तान इज रेडी फॉर डिजिटल रेवोल्यूशन, आपको उसके लिए जस्टिफिकेशन देनी पड़ेगी. तो उसमें आपको कंपेयर एंड कंट्रास्ट करना पड़ेगा कि पाकिस्तान जो है वो एक बूमिंग इकोनॉमी है, पाकिस्तान की पॉपुलेशन यंग एंड एनर्जेटिक है, ऑनलाइन बिजनेस पाकिस्तान में बहुत ज्यादा स्कोप है इसका, तो पाकिस्तान इज रेडी फॉर डिजिटल रेवोल्यूशन. अब आप इसको जस्टिफाई करने के लिए जाहिर है कंपेयर करेंगे विद दोज कंट्रीज लाइक बांग्लादेश, लाइक इंडिया, कि वहां भी एक जो डिजिटल रेवोल्यूशन है वो आ रहा है, या जैसे वेस्ट के मुल्क हैं जिनमें डेवलप्ड कंट्रीज वेस्ट, वहां देखें वहां डेवलपमेंट हो चुकी है डिजिटली, दे आर मच मोर अहेड एडवांस्ड. तो आज से अगर 20-25 साल पीछे चले जाएं तो देवर इन सेम कंडीशन जैसे पाकिस्तान है. यूट्यूब, फेसबुक, द ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, अमेजोन, ऐसे बड़ी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशन हैं ऑनलाइन बिजनेसेस की, ये किस तरह है, ये इस वक्त आज से 15-20 साल पहले ये देवर बूमिंग इन Western countries. Now in Pakistan and India and Bangladesh, in countries का turn है कि वो इससे maximum benefit opt करें, obtain करें. तो ये है compare and contrast. You compare the countries, you compare the societies, you compare the histories, you compare the identities, you compare the ideas, and you justify your topics. जो आपके arguments हैं उनको आप build करते हैं. इसके बाद तीसरी टेक्निक है एग्जाम्पलीफाइंग योर ऐसे थीसिस स्टेटमेंट और टॉपिक. आपको एग्जाम्पल्स लेनी होती हैं, आपको एग्जाम्पल्स कोट करनी होती हैं, इलस्ट्रेशंस लेनी होती हैं फ्रॉम हिस्ट्री. आपको 15-20 ऐसी पर्सनैलिटीज के एग्जाम्पल्स होनी चाहिए जहन में, सर सैयद अहमद खान, कायद आजम, अल्लामा इकबाल, गांधी, नेहरू, मदर टेरेसा, अब्दुल सत्तार ईदी, एंड देन नेल्सन मंडेला, जॉर्ज वॉशिंगटन, विंस्टन चर्चिल. ये ऐसी एग्जाम्पल्स हैं जो आप लोगों को इनका इनको थोड़ा बहुत हिस्ट्री आप लोग पढ़ लें, आपको काम आएंगी ऐसे राइटिंग में, बाकी पेपर्स में भी आपको काम आएंगी, आपको इंटरव्यूज में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी. तो आप ये दोबारा सुने, रिवाइंड करें और पीछे जाएं और ये इन पर्सनैलिटीज़ के नाम देखें और इंटरनेट पे सर्च करें, थोड़ा बहुत इनके लिए पढ़ लें, आपको एग्जाम्पल्स देने में बहुत ज़्यादा काम आएंगे ये पर्सनैलिटी. क्लियर है? अभी मैंने एग्जाम्पल एग्जाम्पलीफाइंग की, टाइम मैनेजमेंट एंड की नोट ऑफ सक्सेस पे भी आपको चीजें बताई हैं. टेक्निक्स के हवाले से कोई क्वेश्चन हो तो वो मैं आपका अब एड्रेस कर सकता हूँ. हमारी लास्ट स्लाइड है ये, हमारा नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें हम डिवीजन ऑफ टॉपिक पे पढ़ेंगे कि अगर आपके पास कोई टॉपिक है तो उस पर फिर आपको आप उसको किस तरह डिवाइड कर सकते हैं इंटू डिफरेंट सब टॉपिक्स, सब हेडिंग और इनटू आउटलाइंस. 15-20 आउटलाइंस आपने बनानी है. तो किस तरह पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक, रिलीजियस, मिलिट्री, मीडिया, जुडिशरी, एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह वगैरह, इस तरह के जो हेड्स हैं उनमें आपको अपने टॉपिक को सब डिवाइड करना होता है. हम अपनी नेक्स्ट क्लास में इस चीज़ पे फोकस करेंगे और सीखेंगे, एंड दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्लास. आई होप कि आप लोग उसको मिस नहीं करेंगे. Now coming to some of your questions, आप लोगों में से कुछ लोगों ने टॉपिक्स बताए हैं अपने, दैट्स वेरी गुड. आई विल कम बैक टू यू आफ्टर द क्लास कि आप लोगों को मैं प्रॉपरली गाइड कर सकूं. बुक्स मैंने आपको बता दी हैं, गुलाम जहरा और करंट अफेयर्स के हवाले से साइंस एंड टेक्नोलॉजी मीडिया, दैट्स गुड. आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप पोस्ट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट्स अब पढ़ रहा हूँ. 5 मिनट्स टाइम, 5 मिनट से ज्यादा नहीं लेंगे आपके. डॉन न्यूज़पेपर से ऐसे कैसे प्रिपेयर करें, देखें ये अजहर जलबानी का सवाल है, इनको मैं थोड़ा सा गाइड कर लूँ. अजहर, इस तरह है कि आपने डॉन न्यूज़पेपर में जाहिर है जब आप सिलेक्शन कर लेंगे अपने 5-6 एरियाज की, तो उनसे रिलेटेड आर्टिकल्स आते रहते हैं, तो आप उन आर्टिकल से अप टू डेट इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, अप टू डेट आइडियाज आप उनसे पिक कर सकते हैं. एक रजिस्टर बनाएं अपना, ये 5-6 जो टॉपिक्स हैं उनको लिख लें, उनसे रिलेटेड जो भी आपको कोटेशंस मिलती हैं, जो भी आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स मिलते हैं, जो भी आपको आइडियाज मिलते हैं, वो उस पेज पे लिखते जाएं. आपके 2 या 3 पेजेस हर टॉपिक पे कंज्यूम होंगे. देखें, मैंने आपको शुरू में बताया था
जब मैंने लिखा था कि आपसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता है, असेसर आपसे क्या एक्सपेक्ट करता है, तो वो आपसे रिसर्च बेस्ड इंफॉर्मेशन एक्सपेक्ट करता है। रिसर्च बेस्ड इंफॉर्मेशन कैसे आएगी, जब आपने टारगेट किया हो एरिया को। फॉर एग्जाम्पल मैंने एजुकेशन को टारगेट किया है, तो एजुकेशन से रिलेटेड 5-6 में अच्छी कोटेशन लिख रखूंगा अपने पास। फिर एजुकेशन से रिलेटेड जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, पाकिस्तान में लिटरेसी रेट क्या है, फीमेल लिटरेसी रेट क्या है, अर्बन लिटरेसी रेट क्या है, रूरल लिटरेसी रेट क्या है, हायर एजुकेशन में लिटरेसी रेट कितना है हमारा, इस तरह की चीजें मैं फिर फैक्ट्स एंड फिगर्स रिसर्च करके निकाल के रख लूंगा अपने पास। दिस इज रिसर्च बेस्ड इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो डॉन में से भी इसी तरह आप लोगों ने हेल्प लेनी है। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन है आप लोगों का? मोस्ट इम्पॉर्टेंट एरियाज टू फोकस अपॉन, जुबेर खान आपने सवाल किया है मोस्ट इम्पॉर्टेंट। मैं आपको बताऊं कि इकोनॉमी से रिलेटेड जरूर एक टॉपिक आता है, और इसी तरह पॉलिटिक्स से रिलेटेड भी एक जरूर टॉपिक आएगा, और इंटरनेशनल अफेयर्स और करंट अफेयर्स और एजुकेशन, ये अगर आप कवर कर लें 5-6 एरियाज तो इंशाल्लाह आप मिस नहीं करेंगे अपने टॉपिक से, ठीक है। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, करंट अफेयर्स एंड इंटरनेशनल अफेयर्स, एजुकेशन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी जिसमें मीडिया भी आता है, डिजिटल रेवोल्यूशन, जिस तरह की चीजें, इस तरह की चीजें। तो अगर आप इन 5 या 6 टॉपिक्स पे अच्छे से प्रिपरेशन कर लें तो इंशाल्लाह यू विल नॉट मिस द ट्रिक। जी ठीक है। तो और इसके अलावा आगे सवाल, एग्जेम्प्लीफाइंग मीन्स, अच्छा माशाल्लाह बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आई विल ट्राई कि मैं इसको सबको एड्रेस कर सकूं। हाउ कैन वी मेक अवर एसे कॉम्प्रिहेंसिव अकॉर्डिंग टू रिसर्च बेस्ड मटेरियल, दिस इज वेरी हार्ड टू मी। हाँ जी, फलक आजाद, चौधरी फलक आजाद आपने सवाल किया है। देखिए मैंने आपको बताया ना, जब आप अपने कोर एरियाज को सिलेक्ट कर लेंगे तो उनमें फिर रिसर्च भी करना आसान हो जाएगा आपके लिए। तो जब भी आप उन कोर एरियाज में से कोई भी टॉपिक आ जाता है आपके, तो जब आप उसको इंफॉर्मेशन को पुट इन करेंगे तो असेसर को लगेगा कि इस बंदे ने मीडिया पे वाकई रिसर्च की हुई है, इस बंदे ने एजुकेशन पे वाकई कोई रिसर्च की हुई है। तो दिस इज द टेक्निक। और कॉम्प्रिहेंसिव, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में डिवीजन ऑफ टॉपिक जब आप देखेंगे कि किस तरह डिवाइड करना है टॉपिक को, तो आपको पता लग जाएगा कि टॉपिक को कॉम्प्रिहेंसिवली अटेम्प्ट किस तरह किया जाता है, किस तरह उसके सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, रिलीजियस, मिलिट्री, मीडिया, जुडिशरी, हर एंगल को थोड़ा बहुत टच किया जाता है, तो उसको फिर कॉम्प्रिहेंसिव वो बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह फलक आपको, फलक आजाद आपका जो सवाल है उसका प्रॉपर आंसर आ जाएगा। सारे टेक्निक के बावजूद परवेज अली फेल हो जाना, देखें फेल हो जाने के लिए आपकी अंग्रेजी भी अच्छी होनी चाहिए, कंपोजिशन भी ठीक होनी चाहिए, सिर्फ टेक्निक से तो कुछ नहीं होगा ना। आपकी अगर इंग्लिश में प्रॉब्लम है, आप अगर लैंग्वेज में ठीक नहीं है, तो जाहिर है आपके लिए फिर प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ जाएगी। तो साइमल्टेनियसली व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर योर एसे राइटिंग यू मस्ट ऑल्सो प्रिपेयर फॉर कंपोजिशन। हाउ टू डिसाइड व्हाट्स योर स्ट्रॉन्ग एरिया, जत मलिक ने सवाल किया है। देखें कोर एरिया इस तरह सेलेक्ट करें कि आप अपने एजुकेशन बैकग्राउंड को देखें और अपने इंटरेस्ट को देखें। किसी किसी का इंटरेस्ट होता है, मेरा इंटरेस्ट था पॉलिटिक्स, तो मुझे पता था मैं पॉलिटिक्स के हवाले से अगर टॉपिक्स को 10 घंटे भी पढूं तो मेरा इंटरेस्ट कम नहीं होता, इट मेक्स मी मोर थर्स्टी। अगर मैंने 3 घंटे पढ़ा है तो मेरा दिल करता था 2 घंटे और पढ़ लूं। इकोनॉमी वॉज माई कोर एरिया, माई इंटरेस्ट, तो इकोनॉमी को मैं अगर 3 घंटे पढ़ूँ तो मुझे, मेरा दिल करता है 2 घंटे और भी पढ़ूँ। दिस इज हाउ यू कैन डिसाइड के वॉट इज यूर स्ट्रॉन्ग एरिया। आप अपने आप से एजुकेशन बैकग्राउंड सबसे पहले आप देखें अपना, और उसके बाद आपको पता होता है कि पॉलिटिक्स में मुझे इंटरेस्ट है या नहीं है। किसी किसी को लिटरेचर में इंटरेस्ट होता है, तो वो लिटरेचर जो है उसको ऑप्ट करे, उसमें से टॉपिक्स देखे, कोटेशनल एसेज को देखे। किसी का मीडिया में होता है तो मीडिया के हवाले से देखे। तो आस्क फ्रॉम यूर सेल्फ वॉट इज यूर इंटरेस्ट, और फिर मेरी स्लाइड्स को देखें, इनमें से कौन से एरियाज हैं जो आपको अच्छे लगते हैं, और उनको अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करें। कैन वी, जुबेर खान ने लिखा, सर कैन वी डिपेंड ऑन आईआर फॉर एसे, डिपेंड कर सकते हैं, बट आईआर इज ओनली वन एलिमेंट ऑफ इट। साकिब अहमद ने कहा है, सर इज देयर एनी रोल ऑफ वोकैबुलरी इन रिटन एक्सप्रेशन। जी हाँ बिल्कुल है वोकैबुलरी का रोल। मैं इन माई थर्ड क्लास मेरा फोकस होता है वोकैबुलरी एंड लैंग्वेज,
मैं आप लोगों से एक्सप्रेसिव वर्ड्स भी शेयर करूंगा, मैं आप लोगों से कनेक्टिव्स भी शेयर करूंगा इन माय थर्ड क्लास. सो स्टे ट्यून्ड एंड स्टे कनेक्टेड. उरूज फातिमा सर, हाउ टू इम्प्रूव ग्रामर. उरूज कल कंपोजिशन की क्लास है, सर रशीद लेंगे वो क्लास. आपसे मैं आपको ये गाइड करूंगा कि आप कल उस क्लास को अटेंड करें और रेगुलरली अटेंड करें, इंशाल्लाह आपकी ग्रामर इम्प्रूव हो जाएगी. टाइम लगता है लेकिन इम्प्रूवमेंट आ जाती है इफ यू आर फोकस्ड एंड इफ यू वर्क हार्ड. आफ्ताब अली अबड़ो, आपने कहा है सर हाउ वी मेक अवर आउटलाइन इन अ बेस्ट वे. आफ्ताब, डिवीजन ऑफ टॉपिक, अगली क्लास अटेम्प्ट करें, इंशाल्लाह आपको आउटलाइंस में कभी कोई प्रॉब्लम इसके बाद अगली क्लास के बाद नहीं आएगी. हाउ मच वर्ड्स आर सफिशिएंट टू राइट एन एसे. ये इंजीनियर बाबर सुमरो ने लिखा है. बाबर, 3000 वर्ड्स इज नॉट आइडियलिस्टिक. देखें, वर्ड लिमिट लिखी जरूर होती है बट दैट डजंट मीन कि आपने वर्ड काउंट करना है बैठ के. इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस सेशन, जो हमारा कंप्लीट होगा सेशन, फोर क्लासेस ऑलमोस्ट मैं लूंगा आप लोगों की, आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी कि हाउ मच टू राइट. ठीक है, आपके पास इतने आइडियाज होंगे कि आप फिर कहेंगे कि हाउ टू एंड दिस एसे. 3 घंटे आपको कम लगेंगे और आपके पास मटेरियल ज्यादा होगा, तो आपका आंसर ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगा. वर्ड्स पे ना जाएं, आपके पास 3 घंटे हैं, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन आपने 3 घंटे ही करनी है. ट्रिकी होता है जी. गुलाम जहरा, आपने लिखा है सर कोटेशन बेस्ड एसे को अटेम्प्ट करना क्यों ट्रिकी होता है. बिकॉज ये जो कोटेशनल एसेज होते हैं ना, ये थोड़ा सा लिटररी ज्यादा होते हैं, तो लिटरेचर के स्टूडेंट्स को आसानी होती है. जो इकोनॉमी से रिलेटेड है, पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, आपके पास उनमें तो फील्ड है, मटेरियल है, लेकिन कोटेशनल एसेज जो है उनमें आपको क्रिएटिविटी चाहिए होती है. आप क्रिएट करते हैं उस एसे को और बनाते हैं उस एसे को, फिर लिखा जाता है, इसलिए थोड़ा ट्रिकी होता है. स्पेसिफिक बुक फॉर एसे, खेत कुमार आप मेरे लेक्चर को दोबारा सुनिएगा, मैंने बुक्स बताए हैं. उरूज फातिमा, थैंक यू वेरी मच उरूज फॉर योर प्रेयर्स. दुलाजी वाले स्टूडेंट्स, मुस्तफा वसीम, दुलाजी वाले स्टूडेंट्स क्या करें, दुलाजी वाले स्टूडेंट्स दुलाजी ऑप्ट करें और बुक्स से पढ़ें, इंशाल्लाह दे विल बी सक्सेसफुल. नायला जावेद, इंजीनियर के स्टूडेंट्स किस तरफ जाएं. देखें नायला, इट डिपेंड्स कि आपने जो है कौन से टॉपिक्स ऑप्ट करने हैं. इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स को तो एक बहुत बड़ी वैरायटी होती है, एनवायरमेंटल साइंस के टॉपिक्स भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ भी जाते हैं, मीडिया रेवोल्यूशन जो है ये भी टॉपिक उन्हीं का है, तो देयर इज वाइड रेंज. आप किसी भी तरफ अपने इंटरेस्ट के हिसाब से ऐसे की प्रिपरेशन कर सकते हैं. नायला, आप अपने कोर एरियाज लिख लीजिएगा इन कमेंट सेक्शन, आई विल सी देम एंड देन आई विल गाइड यू. शोएब खान, एवेल्युएशन के लिए आपको मैं गाइड करूंगा. इफ यू आर पार्ट ऑफ द ग्रुप, जिन ग्रुप्स में आप हैं, तो हम इंशाल्लाह उस पर गाइड करेंगे कि एवेल्युएशन के हवाले से क्या होगा. आफ्ताब अली अबड़ो, सर हाउ टू गेट स्टार्टिंग ऑफ एनी टॉपिक. जी हाँ आफ्ताब, बिल्कुल ठीक है. ये इशू सबको आता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को आता है कि किस तरह हम लोगों ने स्टार्ट लेना है. नेक्स्ट क्लासेस में जब हम इंट्रोडक्शन पे आएंगे कि इंट्रोडक्शन किस तरह बनता है, ऑलमोस्ट इट विल बी माय थर्ड क्लास, तो उस वक्त आपको पता लग जाएगा कि किस तरह लिखना है. कुछ स्टूडेंट्स कोटेशंस को प्रेफर करते हैं तो आप कोटेशंस पे भी जा सकते हैं, और कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो कोई इस तरह का सेंटेंस जो आई कैचिंग हो, आई ग्रैबिंग हो, उसको ले आते हैं ताकि असेसर का जो इंटरेस्ट है, जिसको कहते हैं हुक, हुकिंग टेक्निक, के हुक किस तरह करना है आपने असेसर के इंटरेस्ट को, कोई ऐसा सेंटेंस लिखें जैसे अटेंशन जो है असेसर की वो ग्रेब हो जाए. सुमेरा यास्मीन, आई होप के आप पार्ट हैं ग्रुप का. हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है, आप मुझे अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट इसमें भी बता सकती हैं कमेंट सेक्शन में, और उस पर भी आई विल आस्क सर रशीद टू हेलो द पार्टिसिपेंट्स टू राइट, तो मैं आपको वहां से गाइड कर सकता हूँ. बायोलॉजिकल साइंसेज के स्टूडेंट्स के लिए, सुमेरा आपके लिए, आप बायोलॉजिकल साइंसेज से हैं तो एनवायरमेंटल साइंसेज, इकोनॉमी से रिलेटेड टॉपिक्स जो हैं थोड़ा सा फोकस करें, मेहनत करें, तो वो आपकी ग्रिप में आ जाएंगे. मेरा ख्याल है आई हैव ओनली वन लास्ट मिनट. आपके माशाल्लाह बहुत सारे सवालात हैं,
आई आंसर देम इन कमेंट्स आल्सो. तो हम आज की जो लाइव क्लास है उस सेशन को एंड करते हैं. इंशाल्लाह आई विल मीट यू नेक्स्ट वीक. बाय देन यू विल बी हैविंग अ वीडियो क्लास इन माय नेक्स्ट सेशन. अच्छा सर, एक बात मैं करना चाहूंगा. सी यू सून. Thank you very much, all those who participated. Thank you, Sir Rashid, for providing me this opportunity. And this is free session for all of you who cannot pay. Take maximum benefit of these classes. Okay, Allah Hafiz. अच्छा, इसके बाद अभी टेस्ट होगी सर. एक अनाउंसमेंट करना था टेस्ट का, तो वो हम व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करेंगे. तो काफी बच्चे थे जिन्होंने टेस्ट नहीं दी थी, वो दे सकते हैं. जिन्होंने दी है वो भी दोबारा दे सकते हैं. जो हमने 60 क्वेश्चन बनाए थे, और कल मेरी क्लास होगी इसी टाइम इसी तरीके से हम इसको मैनेज करेंगे. और उसके बाद जो कल मैं पढ़ाऊंगा उसी से रिलेटेड आपका 50% क्वेश्चन होंगे, और 50% जो है डिफरेंट क्वेश्चन होंगे जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन हमने उनके पेपर से लिए हुए हैं. तो वी होप कि आपको इंशाल्लाह मजा आएगा. आई एम श्योर अभी भी मजा आया होगा. अभी कमेंट्स में लग रहा है कि आप लोग बड़े खुश हुए हैं. तो फ्री क्लासेस का मकसद ये नहीं है कि आप लोग नहीं सीखेंगे. फ्री क्लासेस में लोग समझते हैं कि वो कुछ नहीं सीखा जाता. तो आप देखें, सर मोहसिन आपके पास आए, मैं आया हूँ आपके साथ, हम दोनों अकोमोडेट कर रहे हैं और पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपके क्वेश्चंस के जवाब भी दिए जाएं और आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से मोटिवेट किया जाए, जैसे आप लोगों को बता सकें कि भाई यहाँ पे कुछ लोग हैं जो प्रॉपरली काम कर रहे हैं. तो अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुली, हालांकि हालात कराची के सही नहीं थे, बरसात थी और बिजली का भी प्रॉब्लम था, फिर उसके बावजूद भी मैंने सर को कहा कि सर पहली क्लास है तो हमारी कमिटमेंट है, तो कमिटमेंट से हमें इसको लेके जाना है. तो आई एम श्योर कि अभी आपको मजा आया होगा सबको. थैंक यू जुबेर भाई, बासित, मोमन जिया, बिल्किस इदरीस, फहद, राबिया और हमारे जितने भी दोस्त हैं, इंजीनियर बाबर हैं जिन्होंने हमें आज ज्वाइन किया है. और हम देख रहे हैं कि हमारे पास ऑलमोस्ट 1000 मेंबर्स हैं. तो 60% हमें यही लोग चाहिए, जो लोग अभी सीरियस मुझे नजर आ रहे हैं कि हमारी पहली क्लास में आए हैं. बेसिकली हम जो है इनको फिल्टर करेंगे. फिल्टर करके हम सिर्फ उन लोगों तक ही अप्रोच करेंगे. एक जो सीरियस बच्चे हैं उनका हम एक ग्रुप बनाएंगे. हम अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि उनसे ज्यादा से ज्यादा देखें. बाकी तो व्हाट्सएप तो मजाक तो मश्करी तो नहीं करनी ना वहां पे जाके, हमें पढ़ाना है भाई. वी आर सीरियस एंड यू आर आल्सो सीरियस. जो वहां से यहाँ लोग आए हैं, लिंक शेयर करने का मकसद ये था कि आपको ज्यादा से ज्यादातर चीजें आपके साथ शेयर की जाएं और अच्छी चीजें. आपने देखा स्लाइड्स भी हम कोशिश करते हैं कि आपके साथ शेयर करें. थैंक यू नायला, सोहेब, आफ्ताब, बड़ो, सुमेरा, यास्मीन, नादिया, गुलाम मुर्तजा और साकिब हैं, परवेज अहमद है, मैं नाम उठा रहा हूँ, नादिया नवाज है, जट मलिक है, इंजीनियर बाबर है, गुलाम मुर्तजा है, काका है, चौधरी फलक है, हमजा और सारों का उर्ज फातिमा है, जमीर अहमद है, इन्होंने जो है हमें सबने ज्वाइन किया हुआ है, बासित ट्रिक है, नाम अपना पूरा रखें, ट्रिक विक को छोड़ें, और रिबका सलीम है, सारे दोस्त आए हुए हैं हमारे पास. तो थैंक यू ऑल ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग. और अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुली हमने ये सेशन किया है और कल भी हम इनको सक्सेसफुल बनाएंगे, कोशिश करेंगे. और अगर समटाइम्स कोई इश्यू हो जाता है, खुदा ना खासा जैसे बरसात वगैरह हो जाए, तो हम कोशिश करेंगे कि आपको इंटीमेट कर दें, तो हम उस दिन आपको एक्सक्यूज करेंगे, तो वो हम पार्डन करेंगे. और आई एम श्योर कि आप इतने मैच्योर हैं कि उसको आप इग्नोर करेंगे. ऐसे नहीं बोलना कि सर ने हमने हमारे साथ मिसकमिटमेंट किया है. तो भाई मिसकमिटमेंट नहीं होगी, क्लास इंशाल्लाह टाइम पे होगी और पूरे भरपूर जो एनर्जी के साथ होगी इंशाल्लाह. जुड़े रहिए. गुलाम जहरा, आपने भी ज्वाइन किया, आपका भी शुक्रिया. साइमा आशुर सर, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग. आप भले क्लास को जो है सर एंड कर दें.